दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे पक्षी के बारे में बताएंगे जिसके बारे में सुनकर आप हैरान रह जाओगे। क्या आप जानते हो, लायरबर्ड नाम का एक पक्षी होता है जो सिर्फ ऑन दो आवाजें नहीं, बल्कि अपने आसपास सुनी हर आवाज की हूबहू नकल कर सकता है। ये पक्षी जंगल में कैमरा शटर की आवाज, कार का अलार्म, चेनसॉ की कटाई की आवाज, यहाँ तक कि इंसान की हंसी और बच्चे के रोने तक की आवाज बिल्कुल असली जैसी निकाल लेता है। इतना ही नहीं, रिसर्च के दौरान वैज्ञानिकों ने रिकॉर्ड किया है कि ये पक्षी एक बार में 30 से ज़्यादा अलग-अलग आवाज़ें कॉपी कर सकता है। और अगर जंगल में किसी शिकारी ने हमला कर दिया, तो ये दूसरे जानवरों की आवाज़ें निकालकर उसे डराने की कोशिश भी करता है। सोचो ज़रा, एक छोटा सा पक्षी, लेकिन पूरा साउंड रिकॉर्डर अपने अंदर लेकर घूमता है। यही वजह है कि लायरबर्ड को दुनिया का सबसे बेहतरीन मिमिक बर्ड कहा जाता है।